रिसेंटली गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत की वजह से डब्ल्यूएचओ ने भारत की मेडन फार्मास्यूटिकल कंपनी जो हरियाणा के सोनीपत में है कि 4 कफ एंड कोल्ड सिरप को लेकर चेतावनी जारी की है। बताया जा रहा है कि डाई इथिलीन ग्लाइकोल और इथिलीन ग्लाइकोल की अनएक्सेप्टेबल अमाउंट की वजह से बच्चों में एक्यूट किडनी इंजरी की वजह से डेथ हुई है। ये वो 4 कफ एंड कोल्ड सिरप हैं जिनको लेकर डब्ल्यूएचओ ने चेतावनी जारी की है। आप गाम्बिया देश को मैप में देख सकते हैं। ये रहा गाम्बिया देश। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का वेस्टर्न मोस्ट कंट्री है जिसकी कैपिटल बांजुल और करेंसी दलासी है।